अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप लोग सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मेरा गला बड़ा शदीद किस्म का ख़राब है, लेकिन मैंने वीडियो अपलोड करनी थी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चला जी, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो मैं बना रही हूँ यहाँ पर अदरक वाली चाय, क्योंकि मेरा गला ख़राब है तो मैंने सोचा मैं अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर करूँ, ताकि वो भी इसको पी सकें, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है। ठंड में बहुत अच्छी होती है। तो मैंने इसके लिए 1 कप भरकर पानी का लिया। वो ये मैं 3 कप बना रही हूँ, तो आपने इसी रेसिपी को फ़ॉलो करना है। 1 कप मैंने पानी लिया, इसके अंदर मैंने ये इतनी सी अदरक ना छील ली है। ठीक हो गया, तो बस इसको हमने ना ऐसे साबुत ही ऐड करना है, और इसको हमने इतनी देर पकाना है कि इसका ना अच्छे तरीके से रस निकल जाए। तकरीबन मैंने 5 मिनट्स ना बॉयल किया था इसको, ताकि इसका ना जूस निकले पानी के अंदर। उसके बाद मैंने इसके अंदर ना जो लवाज़मात थे वो डाले थे। जैसे कि चीनी मैंने इसके अंदर डाली थी कुछ 3.5 चम्मच, ठीक हो गया। और उसके अलावा इसके अंदर जो पत्ती जाएगी, आप जितनी स्ट्रॉन्ग पीना चाहते हैं ना, तो आप उस हिसाब से अपनी चाय को यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसके अंदर 3 कप थे ना, तो मैंने 3 चम्मच ही जो होते हैं ना लेवल करके डाले थे पत्ती के। तो इसको हमने अच्छी तरह ना जोश देना है। तो ये देख, क्योंकि अदरक का जो रस चाहिए थी ना वो तो निकल चुका है। अब हमने इसका कलर दिया चाय का, तो इसके अंदर मैंने 2 कप दूध डाला है, ठीक हो गया, क्योंकि 1 कप पानी था, 2 कप दूध, ऐसे ये ना 3 कप चाय के बन जाएँगे। आप यकीन करें, मैंने रात को पिया, मेरी तबीयत बहुत बेहतर हो गई है। नज़ला ज़ुकाम अपने बच्चों को दें, बुज़ुर्गों को दें, ताकि उनकी तबीयत सँभले। लेकिन हाँ, जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है वो इसको बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। अदरक जो होता है वो बीपी हाई करता है, ठीक हो गया? तो आपने ये चाय ज़रूर ट्राई करनी है, और फिर मुझे बताना है कि ये आपको चाय कैसी लगी, और मज़े की भी बहुत ज़्यादा बनती है। तो चलिए जी, मैं इसको डालती हूँ कपों के अंदर और पीती हूँ इंशाल्लाह। नेक्स्ट वीडियो पे मुलाकात होगी अच्छी रेसिपी के साथ। ये भी एक चाय की बहुत अच्छी रेसिपी, आपने इसको ट्राई करना है ज़रूर। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक अच्छी रेसिपी के साथ। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।